الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون قرآن کی تمام کی تمام آیات ابتدا سے انتہا تک یہ ترتیب لوح محفوظ کی ہے. جب لوح محفوظ کی ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی ہے. جس طرح چھپا ہوا ہے ترتیب مرتب ہے قرآن, یہ ترتیب اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے. یہ اور بات ہے کہ نازل ہوتے وقت پر نازل بھی ہوا ایسا ہی ایک ساتھ دنیاوی آسمان پر, پھر 23 سالہ مدت میں انسانی ضروریات کو دین اسلام کو مضبوط کرنے آگے بڑھانے کے اعتبار سے جب جو چیز لاحق ہوتے گئی, ضرورت پیش آتی گئی, بے ترتیبی کے ساتھ ان مسائل کو ذکر کیا گیا تاکہ اللہ تعالیٰ کا حکم اور منشے کی حقیقت انسانوں کے دلوں میں مضبوطی کے ساتھ سمجھ میں آ جائے, بیٹھ بھی جائے. الغرض تو یہ آج کی جو آیتیں میں ہیں, سورہ مومنون کی آیتیں چل رہی ہیں ابتدائی 11 آیتوں میں. ایمان سے جڑے ہوئے افراد اور ایمان ہوتا کیسا ہے, حقیقی ایمان کے مظاہرے مومن مسلمان میں کیسے کس طریقے سے ہونا چاہیے, ان میں سے بڑی بڑی چیزیں وہ عبادات جو بندہ اللہ سے کرتا ہے اس بارے کی حقیقت, وہ اعمال وہ افعال جو بندہ اللہ کے بندوں سے جڑ کر اللہ کے حکم کی تعمیل کرتا ہے. تو گویا مسلمان کی زندگی کا ہر پہلو منشأ خداوندی کے ساتھ جڑا ہوا ہے, مربوط ہے. اس کیفیت کو سمجھ کر باقی رہنے کی جد و جہد کرتا رہا انسان تو اعلان خداوندی ہو گیا کہ ہمارے پاس ایک خاص قرب خداوندی کا ایک مقام ہے اور اس کا نام جنت فردوس ہے. ہم نہ صرف عطا کریں گے بلکہ ہم اس جنت کا وارث مالک بنا دیں گے, ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. پھر انسان کو غور و فکر کرنے کے لیے انسان کی تخلیق کی تفصیل ذکر کی گئی. حضرت آدم کے بعد پھر انسانی نسل کے اس کے بننے پھر دنیا میں آنے ایک ترتیب تفصیل کے ساتھ ذکر کر کر کہہ دیا گیا تھا. یہ سب ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ پھر تم کو ایک دن مارنے والا ہے, سب مرنے والے ہیں, قیامت کے دن اٹھایا جائیں گا. اس کی تفصیلات گزری, اس سلسلے کو آگے جاری کرتے ہوئے آج کے ان آیتوں میں ذکر ہے کہ دیکھو ہم نے تمہارے اوپر سر اٹھاؤ آسمان دکھائی دے گا, اس کی ایک حقیقت ہے. تو ہم نے تمہارے اوپر ایسے 7 طبقے بنائے ہیں, 7 آسمان. سات الگ الگ چیزیں ہیں. احادیث میں اس کی وضاحت میں اس طرح آئی کہ جس طرح ایک پیاز کے ڈل لیے ایک پدر دوسری پدر کے اوپر جیسا جڑا ہوا ہے ایسے 7 آسمان ہیں. اور ایک روایت کے مطابق کہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے درمیان میں ایک فاصلہ بھی ہے, انسانوں کی سمجھ سے قریب تر سمجھانے کے لیے کہ انسان اپنی سواری کو لے کر 500 برس تک سفر کرتا چلے تو جتنا فاصلہ ہو سکتا ہے ہر 2 آسمانوں کے درمیان میں ہے. قرآن نے صرف 7 آسمان کا ذکر کیا,
बार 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 जो अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से एक बड़ी निशानी है। अल्लाह को खादिर सब कुछ करने वाला जानो मानो कायनात की हर चीज़ के ऊपर अल्लाह ताला की कुदरत के तजल्लियात और मज़ाहिर जो हकायक ज़ाहिर हैं उस पर गौर व फिक्र कर कर अल्लाह ताला जो वहदहू ला शरीक है उसका यकीन रखो। किसी ने कहा बिल्कुल एक दूसरे से जमे हुए भी हैं। बहरहाल जो भी हो यहाँ पर एक बात बताना है, इन आसमानों को बनाया कि ज़मीन को बना कर तुमको रखा, लेकिन एक बात अकीदे और यकीन में पुख्तगी से बिठा लो कि चाहे वो सारी के सारी अल्लाह की तख्लीक है, अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह की मखलूक है, उन आसमानों के ऊपर भी, सातों आसमान के ऊपर हो, आसमानों में हो, ज़मीन पर हो, आसमान और ज़मीन के दरमियान की चीज़ हो, हर हर चीज़ के से अल्लाह ताला किसी एक चीज़ से भी गाफिल नहीं है। अल्लाह के इल्म में हाजिर और नाजिर है। एक लम्हे के लिए भी कोई चीज़ उसके इल्म से उसकी निगरानी से हटी हुई नहीं है। और ये मफहूम अमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून कुरान में कई जगह, ऐ इंसान तेरी हर हरकत, तेरा हर काम, हत्ता कि वो काम इन तुबदु माफ़ी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु, दिल के अंदर गुजरने वाला ख्याल चाहे तुम उसको जाहिर करो कि न करो, हर चीज़ से अल्लाह ताला वाकिफ में गाफिल नहीं है। जब ये तंबीह करना इंसान को याद दिलाना किस चीज़ को बताता है कि हर हर चीज़ का हिसाब किताब होगा, इस पर तुम्हारा ध्यान देना, ये इताअत है, इबादत है, अपने रब को जानना और मानना है, और ये बेकार नहीं जाएगा। अभी सारी कुदरत में फिर तुम्हारे लिए इस बका के लिए जो वक्तिया तौर पर इस दुनिया में, ये भी अल्लाह ताला की कुदरत है जो तुम्हारे लिए है कि हम ही वो हैं, ये हमारी ताकत है, हमारी कुदरत है, हमारा मंशा है, उन बुलंदियों से कह लो आसमान से पानी को भी नाजिल, जो कुछ किया है हमने किया है, करते हैं हमने किया है, करेंगे हम ही करते हैं। अगर तुम कहो कि पानी बरसो, हम अपनी मर्जी के बगैर नहीं बरसाते, बरसने वहाँ पानी को रुक जाओ, आपके कहने से रोकेंगे नहीं, ये भी बेहिसाब किताब नहीं होता, बेकदर एक उसकी मुकर्रर मकदार है। फिर नाजिल किए जाने वाले पानी को पास करना, फिलर्स ज़मीन के अंदर हम उसको टिकाते भी हैं, नाले खोद कर, बौली खोद कर, अभी ज़माने के लिहाज से बोर डालकर पानी को जमा करके भी दे रहे हैं हम, और फिर यकीन के लिए बीसों मकामात हैं, आप 400 नहीं 600 रही, 1000 रही, भाज जाएगी 7000 फिट के ऊपर नीचे गहराई तक पहुंचने के बाद मोटर के जरिए से कुछ पानी निकलता है तो कहीं ऊपर से निकल जाता है, आया कहाँ से? वो बरसा कर पानी को, उस पानी को ज़मीन के अंदर स्टोर भी किया हमने, नालों में किया स्टोर, तालाबों में किया, नदियों में किया, एक बात याद रखो जैसा टिकाए हैं ये टिकाने वाले हम, बरसाने वाले हम, जब अगर हम चाहेंगे तो पूरी तरह ज़मीन को में भी ये टिके हुए पानी को भी ख़त्म कर देंगे, जिसको इंसान कहता है ज़मीन के नीचे पानी कम हो गया है, घट गया है, ख़त्म हो गया है, गहराई में चला गया है, बड़े बड़े रिसर्च के बगैर मुतवस्सित
दर्जे की तालीम पाने वाला भी इस हकायक को जानता है। और इस पानी की कमी मुसलसल सिर्फ एक इलाके में नहीं, दुनिया के हर हिस्से में कमोबेश होते चल रही है, वगैरह वगैरह। जो पहले नहीं हुआ करती थी अब हो रही है। ये तंबी करना है कि इंसान अल्लाह ते जो नेमतों के साथ जोड़ कर रखा है उसको बका के लिए अपने रब को माने। बादशाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, पानी की मकदार मुकर्रर है अल्लाह ताला बरसाने के लिए पूरी दुनिया में, और हर इलाके के लिए भी मुकर्रर है कहाँ कहाँ बरसाना है, कितना बरसाना है। तो ये फरमाए, उसमें से एक खतरा भी कम नहीं करते, एक खतरा भी ज्यादा नहीं करते। अब रही बात, जब बारिश कम हुई पानी नहीं बरसा जो कहते हो, ये अल्लाह ताला जो उस वहाँ के बरसाए जाने वाले पानी को दूसरी तरफ या कभी उसको जंगलों में, समंदरों के ऊपर जहाँ इंसान को ज़रूरियात नहीं है उस तरफ बरसा देते हैं, जो कि बरसना था इधर, या अल्लाह ताला के हुक्म और मंशे से, ताकि इंसान इस पहलू के ऊपर बरसाने वाली ज़ात को याद करे, अपने जहन और फिक्र को गुनाहों के साथ लुत्फ़ करके जो रखा है, इताअत से, इबादत से, तौबा से, अल्लाह की रहमत की तलब करने की तरफ माइल होकर आजिज़ी और खुशु खुजू कर कर अपने रब को जाने माने पहचाने, फिर इस पानी से इंसान को जो फवायद को अल्लाह ताला जोड़ कर रखे हैं, इंसान इस्तेफादा कर रहा है, उसके मुशाहदे में है, दिखने में भी है, जानता भी है, गौर फिक्र की कमी है, उस सबक को याद दिलाते हुए अगली आयत में उसकी तफसील है। सुभान अल्लाह।